রেলমন্ত্রী অশ্বিনী বৈষ্ণব রাজ্য সরকারের রাজনীতির উঠে উঠে রেলের প্রকল্প বাস্তবায়নে কেন্দ্রের সঙ্গে সহযোগিতার আহ্বান জানিয়েছেন তিনি আজ শিয়ালদহ স্টেশনে রেলের বিভিন্ন প্রকল্পের উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে যোগ দিয়ে বলেন রেলমন্ত্রক রাজ্যে ষাট হাজার কোটি টাকা বিনিয়োগের জন্য প্রস্তুত দরকার রাজ্য সরকারের সহযোগিতা তিনি রাজ্য সরকারের সমালোচনা করে বলেন রেলের অনুমোদিত একষট্টিটি প্রকল্প রাজ্য সরকারের সহযোগিতার অভাবে বাস্তবায়িত হতে দেরি হচ্ছে वेस्ट बंगाल के लिए 101 सौ एक वन हंड्रेड एंड वन स्टेशन को अमृत भारत स्टेशन में कंप्लीटली रीडेवलप किया जा रहा है अगर राजनीति करते तो ऐसा नहीं होता पुराने जमाने में ऐसे ही करते थे आज मोदी जी सभी के लिए समर्पण के भाव से काम करते हैं। आज प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी राजनीति से ऊपर उठ के हर क्षेत्र के लिए हर प्रदेश के लिए काम करते आप मुझे बताओ वेस्ट बंगाल के लिए प्रायोरिटी पे वंदे भारत ट्रेन मिली कि नहीं मिली नाइन ट्रेन नाइन वंदे भारत टोटल नाइन वंदे भारत वंदे भारत ट्रेन मिली है वेस्ट बंगाल इसीलिए जरूरी है कि हम राज्य सरकार भी एक कदम आगे बढ़ाए जहां हम दस कदम आगे बढ़ा रहे वहां राज्य सरकार एक कदम आगे बढ़ाए तो पश्चिम बंगाल की जनता के प्रति बहुत न्याय हो सकता है आज पश्चिम बंगाल में रेलवे की तरफ से साठ हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करने की क्षमता है सिक्सटी थाउजेंड करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करने की क्षमता आप सोचो उस इन्वेस्टमेंट से कितना रोजगार उत्पन्न होगा कितना एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज आएगी लोगों के जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन आएगा लेकिन ये तभी संभव है जब राज्य सरकार भी केंद्र के साथ कदम से कदम मिला के अपनी जिम्मेदारी पूरी करे अगर राज्य सरकार अपनी जिम्मेदारी पूरी करने के लिए तैयार है तो केंद्र सरकार जो स्टेप्स लगेगा वो स्टेप करने के लिए जो प्रयास लगेगा जो मेहनत लगेगी जो कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी তিনি আজ ভার্চুয়াল মাধ্যমে আজিমগঞ্জ কৃষ্ণনগর কৃষ্ণনগর আজিমগঞ্জ প্যাসেঞ্জার ট্রেন এবং রাধিকাপুর আনন্দবিহার টার্মিনাল এক্সপ্রেসের যাত্রার সূচনা করেন সেই সঙ্গে মুর্শিদাবাদে হুগলি নদীর উপর নসিপুর ব্রিজের উদ্বোধন করা হয় অনুষ্ঠানে কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী ডক্টর সুকান্ত মজুমদার শান্তনু ঠাকুর সাংসদ জগন্নাথ সরকার সমীক ভট্টাচার্য প্রমুখ উপস্থিত ছিলেন fica think